माशाल्लाह से दोबारा रौनकें लग गई हैं। कमेंट में माशाल्लाह ज़रूर कहना है, ठीक है। ये चेक करो, हर पीस अवेलेबल है माशाल्लाह से। छोटा साइज़ अवेलेबल है, बड़ा भी। ये सारे फॉर सेल नहीं है, ठीक है। ये जस्ट वैसे शुगल में बोल रहा हूँ, ठीक है, सीरियस नहीं लेना। बाकी माशाल्लाह ज़रूर कहना है, ठीक है। ये हीरे का देखो, अपने हीरे 2 बच्चे हैं, तुम पता नहीं अब कंफर्म नहीं है। पर कमेंट में माशाल्लाह ज़रूर कहना है, चेक करो सारी क्वालिटी।